हेलो गाइस, मैं कार्तिक टेक टेक्निकल से आप लोगों का स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम लोग Xiaomi के 20,000 mAh के पावर बैंक की अनबॉक्सिंग और हैंड्स ऑन रिव्यू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं Xiaomi के 20,000 mAh पावर बैंक का बॉक्स है। इस साइड बॉक्स में कुछ इन्फॉर्मेशन चाइनीज़ में लिखी हुई है और इस साइड प्राइस दिया है जो कि है 2500 रुपये, लेकिन मैंने इसे 1900 रुपीज़ में Amazon.in से ख़रीदा है। बेस्ट बाय लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। इस साइड बॉक्स के कुछ इन्फॉर्मेशन इंग्लिश में और एक सिक्योरिटी कोड दिया गया है। चलिए इस बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या निकलता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पहली चीज़ हम लोग को मिलता है एक दूसरा बॉक्स जिसके अंदर पावर बैंक का केबल है। उसके बाद हम लोग को मिलता है एक मैनुअल जिसमें चाइनीज़ में और पीछे इंग्लिश में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। उसके बाद इस दूसरे बॉक्स में एक फ्लैट केबल मिलती है जो कि है USB से माइक्रो USB के लिए, चार्जिंग के लिए। और उसके बाद हम लोग को ये Xiaomi का 20,000 mAh का पावर बैंक मिलता है। जैसे आप देख सकते हैं, ऊपर के साइड 2 USB पोर्ट दिए गए हैं मोबाइल को चार्ज करने के लिए। एक माइक्रो USB पोर्ट दिया गया है पावर बैंक को चार्ज करने के लिए और ये 4 LED स्टेटस लाइट दी गई हैं। और नीचे की तरफ कुछ इन्फॉर्मेशन और इसकी कैपेसिटी लिखी है जो कि है 20,000 mAh। और इस साइड ये पावर बटन दिया गया है और इस साइड कुछ नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें डॉटेड पैटर्न है जो कि ग्रिप देता है पकड़ने के लिए। ये Xiaomi का पावर बैंक जो कि Redmi Note 3 से भी छोटा है। जैसे आप देख सकते हैं, काफ़ी कॉम्पैक्ट और लाइट वेटेड है और एक साथ 2 डिवाइसेस चार्ज करता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये लग गई एक USB, दूसरी USB। चलिए पहले मोबाइल को चार्ज करते हैं। जैसा आप देख सकते हैं, ये चार्ज कर रहा है पहले मोबाइल को भी, फिर दूसरे मोबाइल को चार्ज करते हैं। तब देख सकते हैं इस मोबाइल को भी चार्ज कर रहा है। जैसा आप ये देख सकते हैं, दोनों मोबाइल को एक साथ एक ही बार में चार्ज कर रहा है। इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए टेक टेक्निकल्स को और लेटेस्ट वीडियोस के लिए। वंदे मातरम, जय हिंद।